और आखिर में मैं बात दोबारा दोहराना चाहता हूँ कि खराटों का मसला, ये स्लीप एपनिया सिंड्रोम जिसे हम कहते हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ हमेशा मोटे लोगों में नहीं होता। तो जब ऑक्सीजन जिस्म में कम होती है तो ये ब्रेन को सिग्नल देता है कि कुछ ठीक नहीं है। खराटे ज़्यादा लेने की मैंने वजह आपको बताई कि जिस्म के अंदर ऑक्सीजन जो है उसके डिप आ रहे होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लड प्रेशर का खराटों से क्या ताल्लुक़ है? खराटे बाज़ का कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा लेते हैं और ऊंचे ऊंचे लेते हैं, इतने कि दूसरे लोग जो उनसे हैं वो उनसे तंग होते हैं और उस कमरे में सोना मुश्किल महसूस करते हैं। यहाँ तक कि कुछ लोग इतने ऊंचे खराटे लेते हैं कि वो अपने खराटों से डर के भी उठ जाते हैं। अब ये बात ज़्यादातर लोगों को तो मजाक ही लगती है, लेकिन ये एक प्रॉपर प्रॉब्लम है और एक ख़ास वजह है जिसकी वजह से उन लोगों को खराटे ज़्यादा आते हैं। रात को उनके जिस्म के अंदर ऑक्सीजन का कंटेंट जो उनसा है वो रिड्यूस होता है, तो उसको कंपनसेट करने के लिए कुदरत क्या करती है, वो हुक्म देती है कि ज़ोर से सांस अंदर खींचें, ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा अंदर जाए ताकि ज़रूरत पूरी हो सके। ज़्यादातर ये प्रॉब्लम उन लोगों को होता है जो ज़्यादा वज़न में ज़्यादा होते हैं, मोटे होते हैं, और उनकी ये जो सी सांस की नाली के पीछे हमारा फेरिंक्स लगा होता है, वहाँ पे जो फ़ैट है वो रात को रिलैक्स होकर रास्ते में आ जाती है। तो रास्ता तंग होने की वजह से वो आवाज़ भी ज़्यादा पैदा होती है और वो सांस भी उनको गहरे लेने पड़ते हैं। इस तरह के खराटों के साथ अक्सर ऐसा होता है कि खराटे लेते लेते थोड़ा सा गैप आता है और उसके बाद खराटे रीस्टार्ट हो जाते हैं। अब ये क्यों होता है, ये तो एक अलग टॉपिक है, और अगर लोगों को इसमें इंटरेस्ट है तो मैं उसके ऊपर भी एक अलग वीडियो बनाऊंगा, और उसका इलाज कैसे होता है ये भी एक अलग टॉपिक है। अभी सिर्फ जब ये खराटे कोई ले रहा है तो क्या उससे उसका ब्लड प्रेशर ख़राब हो सकता है, यही इस वीडियो का मौजू है। खराटे ज़्यादा लेने की मैंने वजह आपको बताई कि जिस्म के अंदर ऑक्सीजन जो है उसके डिप आ रहे होते हैं और उसको कंपनसेट करने की कोशिश की जाती, और हमेशा मोटा होना भी ज़रूरी नहीं होता। जब हमारे जिस्म में ऑक्सीजन कम होती है तो हमारे गर्दन के अंदर एक पॉइंट लगा होता है जिसे हम कीमो रिसेप्टर कहते हैं। ये कीमो रिसेप्टर ऑक्सीजन को सेंस करता है, पीएच को भी सेंस करता है और कुछ और चीज़ों को भी। तो जब ऑक्सीजन जिस्म में कम होती है तो ये ब्रेन को सिग्नल देता है कि कुछ ठीक नहीं है, जिस्म में कोई ख़राबी चल रही है, कोई ख़तरा चल रहा है। ये बिल्कुल वैसा ही सिग्नल होता है जैसा कि कोई अगर पानी में डूबने लगे तो उसको सिग्नल आ जाए। तो उस सूरत के अंदर फिर ब्रेन के अंदर एक ख़ास जगह होती है और उसके अंदर से एक सिग्नल शुरू होता है और वो नीचे गुर्दे के एरिया में जाके एक बटन दबा देता है। बीटा-1 रिसेप्टर्स हम उसे अपनी ज़बान में कहते हैं, और वहाँ से ब्लड प्रेशर ज़्यादा होने वाले हार्मोन निकलना शुरू हो जाते हैं। दूसरा, ये सिंपैथेटिक ड्राइव या ये जो से दिल की रफ्तार तेज़ करने वाले हार्मोन हैं या फाइट एंड फ्राइट वाले हार्मोन हैं, वो रिलीज़ हो जाते हैं। और ये हार्मोन रिलीज़ होने के साथ साथ जो खून की नालियां हैं वो तंग होती हैं। हमारी सप्लाई मसल्स को ज़रूर होती है, लेकिन खून की नालियां जो सी पेरिफेरीज में आर्टेरियोल्स, उनके अंदर तंगी भी पैदा होती है। दिल की रफ्तार तेज़ हो जाती, और एक दफ़ा जो हार्ट पंप कर रहा होता है वो ज़्यादा पंप करता। अब दिल की रफ्तार भी तेज़ हो गई, पंप भी ज़्यादा हो गया और खून की नालियाँ भी तंग हो गई और बीपी वाला हार्मोन भी बढ़ गया, तो नतीजा क्या होगा? ब्लड प्रेशर बढ़ जाता। अब बाज़ इन लोगों को क्योंकि रात को ये प्रॉब्लम होती है, जब वो सोने की कोशिश करते हैं तो इनका बीपी सिर्फ रात में ही बढ़ता है। बाद में जब अरसा दराज तक ऐसा रहता है तो फिर मुसलसल वो ब्लड प्रेशर के मरीज़ बन जाते हैं उनको दिन में भी हो जाता है, लेकिन अक्सर ये लोगों को रात में ब्लड प्रेशर होता है और उसकी एक निशानी ये होती है कि लेटने से सर दर्द होती है, सर भारी रहता है। अमूमी तौर पे वो नींद में होते हैं और उस वक्त बीपी चेक नहीं करवाते, लेकिन बाज़ का उनको बीपी चेक करवाना पड़ता है क्योंकि सर दर्द बड़ी शदीद होती। रात का ब्लड प्रेशर अगर ज़्यादा हो रहा है और उसकी वजह ऑक्सीजन की कमी है तो इसका इलाज ज़ाहिर है खराटे जिस वजह से आ रहे हैं उसका इलाज होना है। उसमें बाईपैप की मशीन लगती है, सीपैप की मशीन लगती है, यानी पल्मोनोलॉजिस्ट के पास जाना है, स्लीप स्टडीज़ करवानी, और अगर उसका इलाज हो जाए तो कई लोगों का ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है। लेकिन बाज़ लोगों का ब्लड प्रेशर फिर भी रहता है, उनको दवाई की ज़रूरत पड़ती है।
लेकिन अक्सर इन लोगों का ब्लड प्रेशर सिर्फ रात को बढ़ता है, तो इनकी ब्लड प्रेशर की डोज भी रात को सोने से पहले इस्तेमाल होनी होती है। बास्कत गलती ये होती है कि बीपी रात को बड़ा होता है और सुबह उठ के दवाई खाते हैं, तो दिन में तो नहीं वो मरीज़ ने सोना होता या उसकी ऑक्सीजन कम होती, तो दिन में उसका बीपी उल्टा कम हो जाता है। तो दिन में बीपी कम और रात में फिर ज़्यादा, और मसला हल नहीं होता। मरीज़ ये कहता है कि बीपी की दवाई लेने से तो मेरा तो बीपी ड्रॉप हो गया और मेरा रात वाला मसला तो वहीं का वहीं रहा। तो इसके अंदर दवाई के साथ साथ उसकी चॉइस कौन सी करनी है ये एक अलग आर्ट है, लेकिन उसका सही टाइम पे यूटिलाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। यानी कि जब बीपी ने बढ़ना है उससे पहले लिया जाए, ना कि सुबह उठ के। बाज़ कहते हैं, मैंने कहा कि अरसा दराज तक जब ये मसला रहता है तो फिर जिस्म के अंदर बीपी रच बस जाता है, फिर सुबह को भी बीपी की दवाई की ज़रूरत पड़ती है। जी हाँ, लेकिन मैं शुरू की स्टेजेस की बात कर रहा हूँ। और आखिर में मैं बात दोबारा दोहराना चाहता हूँ कि खराटों का मसला, ये स्लीप एपनिया सिंड्रोम जिसे हम कहते हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ हमेशा मोटे लोगों में नहीं होता, बाज़ पतले लोगों के अंदर भी ये प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए अगर आपको इस तरह की कोई अलामतें आ रही हैं तो अपने मालिज से रब्ता कीजिए और इस मर्ज़ का प्रॉपर इलाज करवाइए। अल्लाह ताला आपको मुकम्मल ज़िंदगी दे और दूसरों की ज़िंदगी मुकम्मल करने का शर्फ़ अता करे।